अस्सलामुअलैकुम। मेरा टोस्टर ख़राब हो गया था, ये देखिए। तो मैं जाके आज नया वाला लेके कैनेडियन टायर से। ये असल है, इसकी प्राइस $100 $100 का है, लेकिन मेरे को आज ये $69 पे सेल पे मिला कैनेडियन टायर में। देखिए खोल रहे हैं इसको। एक वहाँ पर $59 का भी था, लेकिन उतना अच्छा नहीं था और छोटा भी था। लाइट उसमें एक थी, इसमें लाइट्स 2 है, इसलिए। Done. उठा हाँ करो। Wait, I'll do this. ये देखिए बॉक्स निकल रहा है उसके अंदर से। Oh, what is it? Oh, it's the plate. Okay, I want to open when you close the garbage. Okay, you can open. Yeah. प्लास्टिक We have to open it slowly. Wait, I have to. क्या है वो? It's the plate where you collect the garbage. अच्छा ठीक है। Or there's also a tray. अच्छा देखो उनकी हेल्प करो। Finally! Oh. बताओ। Oh, it's the big बताओ tray. मेरे को, बताओ इधर। ये ट्रे है। Oh, okay. इसके की प्लेट भी है। There's more. कैनेडियन टायर का ऐसा है, अगर अपने को पसंद भी नहीं आया यूज करे बाद भी, तो अपन लेके जाके वापस करा दे सकते। और ये 2 साल की गारंटी है इसकी। 2 साल की गारंटी है इसकी। ये ट्रे जो है इसके अंदर जाना है। ये has to go down. Yeah. I'm right. Because nothing has to fall. हाँ, उसके अंदर वो जाना है। It is the same thing. हाँ, चलो ऑन करेंगे। Oh yeah, there's also another way how to. You can also do it like this. You can also leave this on and also do it. You can play like this. Let's just do this. That's the first time. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए। फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। ये देखिए लगा रहे माइक्रोवेव टोस्टर लगाओ। हम करो।